जंगल में एक पेड पर रहती थी रंग बिरंगी चिडिया, वह नाचती गाती, खूब मौजमस्ती करती थी, नीचे जमीन पर रहती थी छोटी सी, महनती चीनती वह पूरे दिन अनाज इकठा करती, एक दिन चिडिया ने चीनती को देखा, हंस्ते हुए बोली, छोटी सी ची हो, आओ मेरे साथ गाओ, नाचो, मौज करो ना, चीनती ने कहा, चिडिया बहन, मैं सर्दी के लिए अनाज इकठा कर रही, बारिश के दिनों में कुछ नहीं मिलेगा ना खाने को, चिडिया ने हंस कर कहा, अरे, अभी तो बहुत दूर है सर्दी, वह नाचती गाती चली ग पेड़ पर रहने वाली चिडिया को अब दाना ढूंदना मुश्किल हो गया, भूख से कमजोर होकर वह चीनती के पास पहुँची, चीनती ने चिडिया को देखा और पूछा, चिडिया बहन, क्या हुआ? चिडिया ने सिर जुका कर कहा, मुझे माफ करो चीनती बहन, मैंने तुम्हारी बात नहीं मानी, अब मुझे भूख लग रही है चीन्ती ने मुस्कुरा कर कहा, कोई बात नहीं चडिया बहन, मैंने तो सर्दी के लिए काफी अनाज इकठा किया है, आओ साथ मिलकर खाते, दोनों ने मिलकर खाना खाया और दोस्ती भी कर ली तो बच्चों, जरूरी है साथ ही दोस्ती भी बहुत महत्वपूर होती है जरूरी है